मेहनत से पैसा नहीं बन रहा है। पैसा जो बन रहा है ना वो स्किल से बन रहा है, पैसे से पैसा बन रहा है। मेहनत तो एक मजदूर भी कर रहा है शायद 8 घंटे से ज्यादा, या आपसे या मुझसे भी ज्यादा, लेकिन पैसा कमा कौन रहा है? कमा वो व्यक्ति रहा है जो एक स्क्रीन पे बैठा है अपने एसी केबिन में और कंप्यूटर पे कुछ टाइप कर रहा है और पैसे आ रहे हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा पैसे शायद उसी को आ रहे हैं। आज की यंग जनरेशन है वो मेहनत करने से पीछे नहीं है, उसको सिर्फ डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट है कि मैं कहाँ मेहनत करूं, मुझे दिशा मिल जाए, मुझे जल्दी कमाना है या मुझे ज्यादा कमाना है। अगर आप इसका जवाब ढूंढ पाते हैं तो आप बहुत जल्दी बहुत सही रास्ते पे पहुंचेंगे।